दोस्तों अगर आपके भी व्हाट्सएप पे नोटिफिकेशन साउंड नहीं आ रहा है, यानी आपकी फ़ोन पे जब भी कोई मैसेज या एसएमएस नोटिफिकेशन आता है तो यहाँ पर कोई भी साउंड नहीं आता है। अगर आपका भी इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है तो इस वीडियो को जरूर देखना, क्योंकि इस वीडियो में आप सबको अच्छे तरीके से बताने वाला हूँ कि आप अपनी व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन साउंड किस तरह ठीक कर सकते हो। ठीक है, तो चलो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपकी व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन साउंड ठीक करने के लिए आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले अपने व्हाट्सएप को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर से इस तरह करके ओपन कर लेने के बाद दोस्तों आपको सबसे ऊपर में साइड में देखने को मिलेगा थ्री डॉट का बटन। आपको इस थ्री डॉट बटन वाले पे आपको टैप करना है। तो सिंपल सा आप इस तरह का टैप करना, उसके बाद आपको नीचे के साइड में देखने को मिलेगा सेटिंग। तो देख सकते हैं पर सेटिंग, आपको इस सेटिंग वाले पे आपको टैप कर लेना है। तो सिंपल सा आप इस तरह का टैप करना, टैप करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा नीचे के साइड में नोटिफिकेशन। अगर आपका ऊपर के साइड में भी हो सकता है तो यहाँ पर देखता नोटिफिकेशन, तो आपको भी इस नोटिफिकेशन वाले पे आपको आना है। तो आप यहाँ पर से इस नोटिफिकेशन वाले पे टैप करना। तो इस तरह के टैप करने के बाद दोस्तों आपको सामने में कुछ इस तरह इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो आने के बाद आपको ऊपर के साइड में देखना है आपका टोन का बटन। तो देख सकते हैं यहाँ पर मेरी जो यहाँ पर टोन है यहाँ पर बंद कर रखा हूँ, इसलिए मेरा फोन पे यहाँ पर व्हाट्सएप की कोई नोटिफिकेशन आवाज नहीं आ रहा है, यहाँ पर साउंड नहीं आ रहा है। अगर आपका भी यहाँ पर बंद होगा तो दोस्तों आपके फोन में भी कोई भी व्हाट्सएप पे नोटिफिकेशन आएगा तो आपको भी यहाँ पर सुनाई या नहीं देगा। ठीक है, तो क्या करना है, आपको अपनी नोटिफिकेशन साउंड करने के लिए आपको इसको ऑन कर लेना है। इस तरह ऑन कर लेने के बाद आपको ऊपर के साइड में देखने को मिलेगा थ्री डॉट का बटन। आपको इसमें टैप करना है। तो यहाँ पर से इस तरह टैप करके आप यहाँ पर इस वाले पे टैप करना, उसके बाद आप यहाँ पर से रेस्ट कर देना। ठीक है, तो यहाँ पर से मैं कर देता हूँ रिसेट। उसके बाद आपको इस तरह कर लेना है, सिंपल सा इस तरह कर लेने के बाद आपको यहाँ पर से बेक करना है। तो यहाँ पर से बेक कर लेना। बेक कर लेने के बाद आपको दोबारा अपनी व्हाट्सएप पे इस तरह करके टैप करके रखना पड़ेगा। तो आप अपने व्हाट्सएप पे पहले इस तरह करके टैप करके रखना। टैप करने के बाद दोस्तों आपको देखने मिलेगा यहाँ पर आई बटन। तो आपको अलग तरीके से भी आ सकता है, तो आपको क्या करना है, आपको इस आई बटन में आपको टैप करना है। तो सिंपल सा आप इस तरह करके टैप करना। टैप करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर देखना है परमिशन का बटन, देख सकते हैं यहाँ पर परमिशन। आपको इस परमिशन वाले पे आपको टैप करना है। टैप करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर कुछ चीज़ों को यहाँ पर से अलाउ करना है, ताकि आपकी व्हाट्सएप पे कोई से भी नोटिफिकेशन आए तो आपकी साउंड सुनाई दे। तो आपको क्या करना है, आपको देखना है यहाँ पर परमिशन। आपको इस परमिशन वाले पे टैप कर लेना है। टैप करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर काफ़ी सारा ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो आपको कुछ कुछ को यहाँ पर से आपको अलाउ करना पड़ेगा, ताकि आपको व्हाट्सएप पे नोटिफिकेशन साउंड सुनाई दे। तो यहाँ पर देख सकते हो म्यूजिक एंड ऑडियो और नोटिफिकेशन और माइक्रोफोन, आपको भी कुछ इस तरह करके अपनी फ़ोन पे अलाउ करना, जो कि देख सकते हैं यहाँ पर मैं अलाउ कर रखा हूँ। तो आपको भी पहले इस तरह करके अच्छे तरीके से अलाउ कर लेना है। अलाउ करके दोस्तों आपकी जो व्हाट्सएप पे नोटिफिकेशन है अच्छे तरीके से आना स्टार्ट हो जाएगा और साउंड भी सुनाई देगा। ठीक है, तो आई होप दोस्तों आपको वीडियो समझ आ गया होगा। अगर वीडियो समझ आ गया हो तो एक लाइक कर देना, और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। और अगर आपका कोई और प्रॉब्लम हो तो वो भी बताना, मैं आप सबके लिए वो भी वीडियो जरूर लाऊंगा। तो चलो दोस्तों, धन्यवाद।